Hey guys, this is your boy Anas Aslam and back again with another video. So in today's video I will gonna build a beast PC in just budget of 40,000 rupees. So before starting the video I wanted to clear that this build is not the best build in this budget. I am making this video because I have all the components that I will gonna use in this build. But this build is not the worst either. तो अपनी बिल्ड को शुरू करते हैं और मैं इसी बजट के यानी कि इसी बजट के करीब करीब भी एक ऐसा बिल्ड लाऊंगा जो कि बहुत अच्छा रहने वाला है इसी प्राइस पॉइंट के हिसाब से। So first of all, let's take a look at the motherboard and processor that we're gonna use in this build. For the motherboard, I am using an Asus H61M motherboard. So this motherboard is non-branded Asus dual RAM slot motherboard और ये motherboard बिल्कुल ही basic सा motherboard है इस build के हिसाब से। So the processor that I will gonna use in this build is i5-3470। तो ये processor है 4 core और 4 threads processor। ये थर्ड जेन का एक i5 की सीरीज में से एक प्रोसेसर है। इस प्रोसेसर की जो बेस स्पीड है वो 3.2 GHz है और जो टर्बो है वो 3.7 GHz है। तो जिस प्राइस पॉइंट पे मुझे ये प्रोसेसर और मदरबोर्ड अवेलेबल हुआ है उस हिसाब से मुझे ये प्रोसेसर और मदरबोर्ड अच्छी से अच्छी परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर ही देगा। सो दिस प्रोसेसर एंड मदरबोर्ड कॉस्ट मी अबाउट 8.5K यानी कि 8,500 रुपये में मुझे ये मदरबोर्ड और प्रोसेसर अवेलेबल हुआ है। तो प्रोसेसर और मदरबोर्ड मुझे अच्छे प्राइस पॉइंट पे मिल तो गया, लेकिन जैसे ही मैंने अपने प्रोसेसर को मदरबोर्ड से अलग किया तो मैंने देखा कि सॉकेट की काफ़ी ज़्यादा पिंस टेढ़ी थी और अगर सॉकेट की पिंस टेढ़ी हो तो आपका प्रोसेसर सही तरह वर्क नहीं कर सकता। तो इसीलिए ये सिचुएशन मेरे लिए कुछ अलार्मिंग हो गई थी। अब मेरे पास दो ऑप्शंस थी, या तो मैं इसकी पिंस खुद सीधी करता या तो मैं उस बंदे के पास लेकर जाता और शॉपकीपर के पास के जिसने मुझे ये प्रोसेसर और मदरबोर्ड दिया था। तो मैंने खुद ही इस प्रोसेसर की पिंस को सीधा किया, 1 घंटा पूरा इस पिंस पर ही लग गया। दैट वाज अ वेरी हार्ड टाइम फॉर मी, क्योंकि शॉपकीपर ने जाहिर सी बात है सारी बात मेरे पे ही डाल देनी थी। ब्ला ब्ला ब्ला, बस छोड़ो इसको। पिंस को सीधा करते हुए मैं इसकी वीडियो नहीं बना सका क्योंकि उस वक्त मैं थोड़ा सा परेशान हो चुका था और काफ़ी ज़्यादा वक्त लगा मुझे इसकी पिंस को सीधा करने में। लेकिन बहरहाल मैंने इनकी पिंस को सीधा कर लिया और प्रोसेसर और मदरबोर्ड को पैच करके उनका डिस्प्ले ले लिया एंड इट वाज वर्किंग फाइन। विक्ट्री। सो आई वॉज रियली वेरी हैप्पी एट दैट मोमेंट कि मैंने खुद से ही अपने एक परेशानी का हल निकाल लिया। Now let's move on to the next component of this build. So the RAMs that I will gonna use in this build is 8 GB of DDR3 RAMs और 4 GB के हम 2 स्टिक्स यूज़ करने वाले हैं, 8 GB हो जाएगा। और रैम्स को बाय करते वक्त रैम्स पर लिखे हुए स्टिकर्स को ज़रूर पढ़ा करें कि इस स्टिकर पर 1333 ज़रूर लिखा हो। 13 की रेशो में ही आपके सारे के सारे अल्फ़ाबेट्स आ रहे हों, क्योंकि अगर मैं इस तरह की रैम बाय करता हूं जो कि आपको साइट पर नज़र भी आ रही है जिसमें कोई 1000 के अल्फ़ाबेट लिखे हुए हैं या 1100, तो इस तरह की रैम आपको 1333 मेगाहर्ट्ज़ शो तो करेगी, लेकिन आपको परफॉर्मेंस 1333 मेगाहर्ट्ज़ की प्योरली नहीं मिल सकेगी। और ये जो साइट पर रैम्स है जिन पर 1333 मेगाहर्ट्ज़ प्योरली मेंशन है, ये अपने आप को 1600 मेगाहर्ट्ज़ तक की रैम शो करवाती हैं। और यूजुअली ऐसा नहीं होता, शॉपकीपर्स आपको पूरा चूज़ के ही भेजते हैं। पावर सप्लाई दैट आई विल गोना यूज़ इन दिस बिल्ड इज़ गीगाबाइट 460 वाट्स पावर सप्लाई और ये पावर सप्लाई कंटिन्यूस पावर हमें देती है 460 और पीक वैल्यू इसकी है तकरीबन 600 वाट्स। जाहिर सी बात है मैं अभी इसको नियर 600 लेके ही बाय कराया था, लेकिन मुझे बाद में पता चला कि ये भी 460 वाट्स की पावर सप्लाई है, तो फिर कुछ नहीं कर सकते यार, अब क्या कहूँ मैं। फॉर दिस पावर सप्लाई आई हैड पेड 1500 रुपीज़। तो इस पावर सप्लाई के लिए मैंने 1500 रुपये पे किए हैं और मेरे ख्याल से इस पावर सप्लाई के लिए ये एक डिसेंट प्राइस है। जो भी प्राइसेस मैं आपको बता रहा हूँ ये इसी वक्त की हैं, तो परेशान नहीं होना, आपको भी ऐसा बिल्ड, आप भी यही चीज़ बिल्ड कर सकते हैं इस बजट में ही। और स्टोरेज के लिए मैंने एक 500 GB की हार्ड ड्राइव इस्तेमाल की क्योंकि मेरा बजट इतना ज़्यादा नहीं था, इसलिए मैंने इस पावर सप्लाई को चूज़ किया। और पावर सप्लाई को चूज़ करते वक्त ध्यान रखा जाए कि पावर सप्लाई 7200 RPM वाली हो और AF फॉर्मेट हो, क्योंकि अगर आपकी हार्ड ड्राइव इन रिक्वायरमेंट्स को फुलफ़िल नहीं करती तो आप अपने PC से पूरी परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। और जितना एक हार्ड ड्राइव से हो सकता है इन फॉर्मेट की हार्ड ड्राइव्स अब बेस्ट परफॉर्म करती हैं। सो द ग्राफिक्स कार्ड दैट आई विल गोना यूज़ इन दिस बिल्ड इज़ RX 580। 4 GB का एक वर्जन है और मुझे पता है कि इस प्रोसेसर के साथ ये ग्राफिक्स कार्ड बोटलनेक करेगा, लेकिन मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि ये बिल्ड इस बजट के हिसाब से अच्छा नहीं है। So the price that I had paid for this graphics card is 23,000 rupees.
इधर दर्द होती है यार। मतलब 5,000 रुपये मैं ज़्यादा पे करके आया हूँ इस ग्राफिक्स कार्ड के। मैं इसे लॉकडाउन से पहले बाय कर लेता, मुझे 18,000 रुपये का चूम चूम के देते, लेकिन मैं अब इस वक्त इस ग्राफिक कार्ड को 5,000 रुपये महंगे मिन्नते करके लेकर आया। तो अब तुम लोग सोच रहे होगे कि मैंने यहाँ पर सारे कंपोनेंट्स के बारे में बता दिया और इनकी प्राइसिंग भी, तो बिल्ड कहाँ है? So first of all we have to took and casing, a normal branded casing। ये कूलर मास्टर की केसिंग है, ठीक रह जाती है ये भी। तो इस केसिंग को भी मैंने 1000 रुपीज़ में बाय किया था। केसिंग के बाद हमने आईओ शील्ड चेक कर लेनी है। आईओ शील्ड लगाकर हमने अपने मदरबोर्ड को अपनी केसिंग में फिट कर लेना है, उसके स्क्रूज को सेट कर लेना है। उसके बाद आती है बात पावर सप्लाई को अटैच करने की। पावर सप्लाई हमने लगा लेनी है। पावर सप्लाई लगाने के बाद हमने पावर सप्लाई के कनेक्शन सेट कर लेने हैं। पावर सप्लाई के कनेक्शन सेट कर लेने के बाद हमने अपनी हार्ड ड्राइव प्लग करनी है। हार्ड ड्राइव को प्लग करने के बाद हमने अपना ग्राफिक्स कार्ड इस पीसी में लगाना है और हमारा पीसी हो गया बिल्ड। एंड आई हैव बिल्डेड अ क्विक पीसी। और इस वीडियो की शूटिंग करने में मुझे पूरा दिन लगा था, इतना भी क्विक नहीं था ये। और कुछ बातें मैं इस बिल्ड के हवाले से क्लियर कर दूँ। अगर आप ये पीसी बनाते हैं तो बिल्कुल भी अच्छा पीसी नहीं है इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से, क्योंकि आपके पास एक ऐसा प्रोसेसर है कि जिसको आप अपग्रेड करते हैं तो आपका बहुत ज़्यादा खर्चा होने वाला है। क्योंकि i5 है, तकरीबन प्रोसेसर 5,000 का है, लेकिन अगर आप i7 पर जाते हैं तो वो 13,000 रुपये का प्रोसेसर है ये। यानी कि आपको 8 से 9,000 रुपये और पे करने पड़ेंगे जस्ट फॉर 2 कोर्स एंड 2 थ्रेड्स। डजंट मेक सेंस। तो इसीलिए आप पहले ही कुछ अच्छा खर्चा कर लें और एक 4th जेन का एक मदरबोर्ड और प्रोसेसर लें। कौन सा मदरबोर्ड और प्रोसेसर लेना है अभी नहीं मैं बताऊंगा, आपको 1 हफ्ता और वेट करना पड़ेगा कि शायद प्राइस कम हो जाए। लगता नहीं है, शायद। तो अगले हफ्ते तक वेट कर लो यार। अगले हफ्ते भी मैं एक इसी तरह का बिल्ड लेकर आऊँगा जिसमें मैं एक 4th जेन का बेहतरीन प्रोसेसर लूँगा। नॉट i5, एक Xeon का प्रोसेसर है जो कि i5 की प्राइस से कम में मुझे अवेलेबल हो रहा है और i5 से काफ़ी ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस मुझे प्रोवाइड करता है। बात इसी बिल्ड की कंटिन्यू करते हैं। तो ये पीसी 2019 तक की हर गेम को इजीली हाई टू अल्ट्रा सेटिंग्स पर चला सकता है। इवन ये Tekken 7 और GTA 5 अल्ट्रा सेटिंग्स पर कांस्टेंट 60 FPS पर भी आप इस पर गेम खेल सकते हैं। लेकिन जस्ट बिकॉज आपने सिर्फ ये 2 गेमें खेलने के लिए तो नहीं पीसी बाय करना, और इन गेम्स में भी शायद ये बॉटलनेक हो। आपने ओवरऑल देखना है कि किस तरह से हमारा कंप्यूटर परफॉर्म करेगा। काफ़ी लोग मुझसे ये सवाल भी पूछते हैं कि वेयर डिड यू बाय द कंपोनेंट्स। यार कई दफ़ा ऐसा होता है कि मैं कंपोनेंट्स सिर्फ और सिर्फ कंपोनेंट्स भी बाय कर लेता हूँ, लेकिन इस बार भी मैंने एक प्री बिल्ड पीसी ही ले लिया था। जस्ट केसिंग, मदरबोर्ड, प्रोसेसर एंड सप्लाई लिया था। केसिंग बहुत ज़्यादा कम्पैक्ट थी तो इसलिए मुझे इस केसिंग पर शिफ्ट करना पड़ा अपने पीसी को, और इसी शिफ्टिंग के दौरान ही हमारा पूरा बिल्ड हो गया। वीडियो बन गई यार, क्या है, इतने अरसे से वीडियो नहीं कुछ आ रही थी। मुझे पता है ये वाली वीडियो भी मैंने काफ़ी ज़्यादा लेट कर दी, लेकिन क्या करूँ यार मैं चाहता हूँ कि मैं रेगुलर से ज़्यादा आपको एक अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करूँ। तो हम अपने बजट को देखते हैं। तो ये पीसी मेरा कितने रुपए में बना है। आई एम श्योर कि ये कंप्यूटर मुझे 40,000 रुपीज़ से कम में ही मिला है। First of all, look at the motherboard and processor, 8,500 rupees, and then RAMs that cost me 3,500 rupees. Then our casing that costs me 1,000 rupees. 1 मिनट यार, इंग्लिश ज़्यादा हो गई। इसके बाद पावर सप्लाई की बात करते हैं तो पावर सप्लाई मुझे 1,500 रुपये की मिली। हार्ड ड्राइव भी हमें 1,500 की मिली। The thing that make this PC the beast PC is only the graphics card costs me 23,000 rupees. So here is the total budget of our build, which is definitely less than 40,000. और अगर तुम सोच रहे हो कि तुम भी इसी तरह का एक बिल्ड बना लोगे, और इतनी दफ़ा तुम्हें बताया ना बनाओ बस। तो बस यार आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। और यार तुम बस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करो, इस वीडियो को शेयर करो, और मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।